भेज दें। हाँ। बस। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये गाड़ी है होंडा 2000 मॉडल गाड़ी आइडल पर और एक्सीलेटर देने पर मिसिंग करती है। अभी मैं इसे स्टेप बाय स्टेप चेक करूँगा इसमें क्या मसला है। अभी मैं इसका जो पहले सिलेंडर का इंजेक्टर का ग्रिप है ये उतारूँगा। ठीक है, आप देख सकते हैं गाड़ी वाइब्रेशन कर रही है। इसका मतलब ये है कि गाड़ी का जो इलेक्ट्रिकल निज़ाम और मैकेनिकल निज़ाम दोनों ठीक हैं। ठीक है, इसी तरह स्टेप बाय स्टेप मैं चारों को चेक करूँगा और जिस सिलेंडर पर गाड़ी मिसिंग नहीं करेगी, अब देख सकते हैं ये दूसरे पर भी गाड़ी वाइब्रेशन कर रही है, मिसिंग कर रही है। तो इसका मतलब ये है कि ये भी ठीक है और तीसरे पर भी मिसिंग कर रही है, ये भी ठीक है। इसी तरह से अगर किसी भी इंजेक्टर का आप ग्रिप उतारते हैं और उस पर गाड़ी कोई रिस्पॉन्स नहीं करती, ना ही वाइब्रेशन करती है ना ही मिसिंग करती है, तो इसका मतलब ये है कि उस सिलेंडर के इलेक्ट्रिकली या मैकेनिकल निज़ाम में कोई मसला है। तो बंदा सिर्फ उसी सिलेंडर के इंजेक्टर का करंट, प्लग का करंट चेक करता है। ठीक है, अभी चौथे इंजेक्टर वाला मैंने ग्रिप उतारा है तो गाड़ी में कोई वाइब्रेशन नहीं है और इसे लगाऊंगा तब चेक करूंगा। ठीक है, इसे मैंने लगा दिया लेकिन फिर भी गाड़ी में कोई वाइब्रेशन नहीं, कोई मिसिंग नहीं है। तो अभी मैं इसका चेक करता हूँ प्लग का करंट। प्लग वैसे मैंने सारे चेंज कर दिए हैं। प्लग का करंट मैं सिर्फ एक ये चौथे नंबर वाले ही चेक करूँगा क्योंकि जो तीन दूसरे हैं वो तो सही काम कर रहे हैं। तो मैं सिर्फ ये एक ही लीड का करंट चेक करूँगा जो कि चौथे नंबर वाली है, प्लग वाली, क्योंकि इसी में मसला है। तो मैं पहले इसका करंट चेक करूँगा कि इसमें ये जो वायर है प्लग वाली ये करंट दे रही है या नहीं दे रही। उसके बाद इंजेक्टर का करंट चेक करूँगा। ठीक है, ये लीड छोटी है तो मुझे कोई इसमें से करंट का नज़र नहीं आ रहा कि करंट आ रहा है या नहीं आ रहा। अभी मैंने एक और वायर लगाई है, आप देख सकते हैं कि इसमें करंट आ रहा है। अभी मैं इसके बाद इंजेक्टर का करंट चेक करूँगा क्योंकि प्लग का करंट आ रहा है डिस्ट्रीब्यूटर से। आप देख सकते हैं कि इंजेक्टर का करंट भी आ रहा है। तो अब इसके इंजेक्टर रहते हैं, इंजेक्टर बाहर निकालूंगा और इस साइड का जो इंजेक्टर है इस सिलेंडर का वो चेक करूंगा उसमें क्या मसला है। तो स्टेप बाय स्टेप कोशिश कर रहा हूँ फॉल्ट को ट्रेस करने की। इसके इंजेक्टर मैंने बाहर निकाल लिए हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि उसमें कितनी डस्ट है, कचरा, कार्बन है। ये इंजेक्टर बाहर निकाल लिए हैं जी मैंने चारों। ठीक है, अभी मैं दिखाता हूँ कि इसका जो चौथे नंबर वाला इंजेक्टर था उसमें कितना कचरा है जिसकी वजह से गाड़ी मिसिंग कर रही थी। ठीक है, आप इसके अंदर नज़र आ रहा है आपको। अभी मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। ठीक है, आप देख सकते हैं कि कितना कचरा है इसमें, क्योंकि ये इंजेक्टर पूरा काम नहीं कर रहा था जिसकी वजह से गाड़ी मिसिंग कर रही थी आइडल पर भी और एक्सीलेटर देने पर भी, क्योंकि ये पूरा पेट्रोल इंजेक्ट नहीं कर रहा था सिलेंडर में, इसीलिए वो सिलेंडर मिसिंग कर रहा था। ठीक है, ये चारों में है तो सही कचरा, लेकिन जो दूसरे तीन थे वो ठीक रिस्पांस दे रहे थे इंजेक्टर ग्रिप उतारने पर। तो इन चारों इंजेक्टरों को मैं वॉश करूँगा इंजेक्टर क्लीनर से। तो अभी दिखाता हूँ कि किस तरह इसे क्लीन किया जाता है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और दुआओं में याद रखिएगा। ये एक डिवाइस ही बनाई हुई है मैंने। ठीक है, ये मोटरसाइकिल वाली रिले है और ये एक आगे दूसरी रिले है, कटआउट जिसे कहते हैं। ठीक है, ये रिले बना के मैंने लगाई हुई है। अब आप देख सकते हैं कि इंजेक्टर को क्लीन इस तरह से करते हैं तो बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं गाड़ी। ठीक है, इस तरीके से मैं तो इंजेक्टर क्लीन करता हूँ। ठीक है, आपको बाहर तो कोई चीज़ भी नज़र नहीं आ रही, इसके सामने से कोई कचरा वगैरह, सिर्फ आपको वो कार्बोरेटर क्लीनर ही निकलता हुआ नज़र आ रहा है आगे से इंजेक्टर से। लेकिन ये है जब आप इसे लगाएंगे गाड़ी में और गाड़ी को रोड पर ड्राइव करेंगे तो आपको गाड़ी बताएगी। ठीक है, ये इसकी पाइपलाइन है मुकम्मल। ये इसकी जो इंजेक्टरों वाली रेल होती है वो है।
आप देख सकते हैं कितना कचरा और डस्ट है इसमें। तो मैं इसका फ्यूल टैंक और ये मुकम्मल पाइपलाइन खोलूँगा और इसे वॉश करूँगा अच्छे तरीके से, फिर इसकी फ़िटिंग करूँगा और फिर देखेंगे गाड़ी क्या रिस्पांस देती है हमें। तो उम्मीद तो बहुत है कि हमारा मसला मिसिंग वाला और एक्सीलेटर देने पर मिसिंग वाला वो हल हो जाएगा इंशाल्लाह। तो अभी मैं इसकी पाइपलाइन और फ्यूल टैंक खोलता हूँ और इसका फ़िल्टर है ये लगा हुआ, ये भी वॉश करूँगा। अभी मैं निकालता हूँ इनको। ये इंजेक्टर तो वॉश हो चुके हैं जी, ठीक है। ये इसमें फ़िल्टर होता है इंजेक्टर में, और ये वाले 4 फ़िल्टर हैं इसके, ये इंजेक्टर के अंदर ही होते हैं। अभी मैं दिखाता हूँ किस जगह पे होते हैं। ये इस जगह पे होते हैं और ये लाजमी होने चाहिए। कई गाड़ी में ये निकाल कर फेंक देते हैं, जिसकी वजह से फिर इंजेक्टर बिल्कुल ही डैमेज होता है। अगर ये फ़िल्टर ना होता तो इंजेक्टर बिल्कुल डैमेज हो जाता, ख़राब हो जाता, फिर नया चेंज करना पड़ता। लेकिन अभी ये ठीक है। और ये इसका फ्यूल फ़िल्टर है जी, क्योंकि अभी मेरे पास इधर गांव है, गांव में चीज़ नहीं मिलती है, तो अभी मैं इसे सिर्फ वॉश करके ही काम चलाऊंगा। मेरे पास नया तो है नहीं है, ठीक है। अभी आप देख सकते हैं इसमें भी बहुत रस्ट और कचरा निकलेगा। ये आपके सामने है। फ्यूल टैंक मैंने खोल के साफ़ करके लगा दिया है, ठीक है। ये आपके सामने है भाई जी। जो भी ओल्ड मॉडल हो आपके पास, गाड़ी को 10-15 साल गुजर गए हों, तो आप कोशिश करें कि उसका जो फ्यूल टैंक है उसे, उसकी पाइपलाइन और उसके इंजेक्टर को क्लीन करवाएं। और उसके जो वायरिंग होती है, वायरिंग के जो ग्रिप लगे होते हैं, केम का, एयर सेंसर का, और जितने भी ग्रिप लगे होते हैं वो या तो उन्हें अच्छे तरीके से क्लीन करके लगवाएं या फिर उन्हें चेंज कर लें। ये गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है जी, गाड़ी में कोई मिसिंग नहीं है, गाड़ी बिल्कुल स्मूथ है। अब अभी एक्सीलेटर देते हैं और आइडल भी चेक करते हैं गाड़ी मिसिंग करती है या नहीं करती। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और दुआओं में याद रखें। गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट ओके है, गाड़ी में कोई मिसिंग नहीं है। अभी आपको दिखाता हूँ कि एक्सीलेटर देने पर मिसिंग करती है या नहीं, तो आप देख सकते हैं। दोबारा गाड़ी तकरीबन जी 80% तक ठीक हो चुकी है, लेकिन अभी भी इसमें कोई थोड़ी सी मिस्टेक है। तो मैं अभी इसकी जो है टैपर वगैरह चेक करूँगा, तो फिर गाड़ी ओके होगी। लेकिन हमारा जो मसला था मिसिंग वाला वो दूर हो चुका है। तो इसी तरह भाई जी स्टेप बाय स्टेप चेक करने से फॉल्ट ट्रेस हो जाता है। तो एक ही दफ़ा से सारी चीज़ें खोल दें तो बंदा फिर फंस जाता है, फॉल्ट ट्रेस नहीं होता। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें।